मित्रों नमस्कार। मैं वैद्य रत्नम संदीप पटेल, पूज्य नरसिंह पटेल का परम शिष्य। गुड इवनिंग, सत श्री अकाल, आदाब एंड हेलो। आज मैं आपको एक अजीब रोग की सरल होम रेमेडीज़ के साथ दवाई बताने के लिए जा रहा हूँ। मित्रों, आपने देखा होगा हिचकी, बार बार हिच हिच होता है। हम ऐसा बोलते हैं कि कोई हमें याद कर रहा है। तो क्या होम रेमेडीज़ कर सकते हैं और क्यों करना चाहिए? सबसे पहली होम रेमेडीज़, आप छोटे सा गुनगुना पानी में नमक डाल करके 7 घूंट पानी धीरे धीरे एक साथ में पी जाइए और नाक बंद करके, इस तरह से मुंह बंद करके 1 या 2 मिनट तक सांस रोकने का प्रयत्न कीजिए। या आप नाक और मुंह बंद करके 1 से 2 मिनट या आधी मिनट, जितनी मिनट आप मुंह बंद करके रोक सकते हो उतने मिनट में उसको रोकिए और मुंह में साकर रख के ये प्रयोग कीजिए। अक्सर प्रयोग जो मैं अभी आपने बताने जा रहा हूँ वो है, आप नारियल का छिलका लेना है। नारियल के ऊपर जो सूखा नारियल आता है उसके ऊपर का छिलका लेना है। उसके ऊपर ब्लैक पेपर यानी मरीच, शुंठी, हल्दी, कर्पूर और अगर घोड़ा बच मिले तो उसको डाल करके जलाना है और उसके ऊपर डाल करके उसका धुआं नाक से और मुंह से लेना है। उस लेने से हिचकी तुरंत बंद हो जाती है। ये मेरा स्व अनुभव है। बहुत सारे पेशेंट को मैंने दिया है। एक पेशेंट भैस्तान से था, उन्होंने ऐसा बताया था कि 72 डेज से हिचकी बंद नहीं होती है। इसी प्रयोग से डेफिनेटली वो आदमी ठीक हो गया था। साथ में मैंने पंचकर्म जरूर किया था, दवाई दिया था। ये हिचकी जिसको आप सरलता से लेते हो वो जान लेवा भी हो सकती है। हिक्का करके रोग का आयुर्वेद में वर्णन किया गया है, तो इसकी तुरंत दवाई कीजिए। गैस्ट्रिक इरिटेशन की वजह से भी हिक्का होती है, तो मेन कारण ही गैस्ट्रिक इरिटेशन पित्त है, उसकी वजह से ये हिक्का होती है। मैं निरामय आयुर्वेदिक हॉस्पिटल सूरत गुजरात इंडिया का ओनर हूँ। आयुर्सन फार्मा, प्रतीक न्यूट्रास्यूटिकल्स एंड निरामय आयुर्वेदा, इस 3 कंपनी का मैं रिसर्च ओनर एंड फाउंडर हूँ। मेरी कंपनी आयुर्सन फार्मा की ये दवाई पैक्सिड, जो पित्त का समन करके हिक्का को समन कर सकते हैं, और ये ईमेट, वो एंटी इमेटिक है, वो भी ये हिचकी में बहुत फ़ायदेमंद है। तो आप मेरी इस दवाई का प्रयोग करके, घरेलू जो मैंने होम रेमेडीज़ बताया उसका प्रयोग करके आप हिक्का को शांत कर सकते हो, उससे छुटकारा पा सकते हो। मेरी दवाई आप www.ayursanwellness.com उससे आप परचेज़ कर सकते हैं, या तो 1 mg या तो फ्लिपकार्ट और अमेज़ोन से परचेज़ कर सकते हैं। 7574861866 ये मेरा मोबाइल नंबर है। निरामय आयुर्वेदा मेरी यूट्यूब चैनल है। www.niramayayurveda.com ऐसी मेरी वेबसाइट है। अगर आपको पित्तज व्याधि, माइग्रेन, आधा सीसी, अर्धावभेदक, हेडेक, शिरोरोग, वमन यानी वॉमिटिंग, नोजिया, गिडीनेस, मॉर्निंग सिकनेस, ट्रैवल सिकनेस, ऐसी कोई समस्या हो तो आप मुझे संपर्क कर सकते हो। मैं वैद्य रत्नम संदीप पटेल आपको स्वस्थ और निरामय रहने की शुभकामना देता हूँ। धन्यवाद।